Hi guys, this is me Jyotika. A very warm welcome to my channel. In this video, I'm going to shoot a recipe which is pancake. I never tried. क्योंकि मैं घर पे आई हुई थी तो मैंने सोचा कि चलो कुछ ट्राई करते हैं। और ऑनेस्टली बताऊँ तो पैनकेक मैंने कभी खाया भी नहीं है और मुझे नहीं पता कि पैनकेक कैसा होता है, बस मैंने देखा है वीडियोस में कि वो कैसा होता है। तो आज हम वही बनाने वाले हैं। आई डोंट नो कि रेसिपी कितना वर्क करेगी और कितना एग्जैक्ट बन के आएगा, तो मुझे टेस्ट नहीं पता है, बट मैं ट्राई करूँगी अपना बेस्ट देने का। तो पैनकेक को बनाने के लिए मैं कुछ सामान लेके आई थी, जो है विनेगर, वनीला एसेंस, मैदा, कोको पाउडर और हर्शी एंड चॉकलेट एंड विदाउट साल्ट बटर और मैदा। और बाकी जो रह जाएगा वो मैं बता दूंगी आपको बाद में। तो चलो फिलहाल हम बनाते हैं।